हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। और कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे, सेहतमंद और खुशहाल होंगे। और यहाँ मैं तैयारी कर रही हूँ आज पालक का सूप बनाने की। हैंडफुल साफ़ किए हुए पालक के पत्ते हैं, ये मैंने बिल्कुल अच्छे से धो लिए हैं। और इसके बाद इसको छोटा मतलब मोटा मोटा ही काटना है, बहुत बारीक काटने की ज़रूरत नहीं। आप चाहें तो हाथों से तोड़ के डाल सकते हो। 2 टमाटर धो लिए हैं मैंने, और इसके जो ऊपर की जो आँख जैसी होती है ना, ये हटा के इनको रफली काट कर डाल देंगे। क्योंकि सूप बन रहा है ना, तो ये सब्ज़ी अभी उबलेंगी, उसके बाद पीसी जाएंगी, तो आप मोटा मोटा इन्हें काट के डाल सकते हो। और इसके बाद इसके अंदर डालूँगी मैं गार्लिक। मेरे पास है स्प्रिंग गार्लिक, ये ऐसा दिखता है बिल्कुल स्प्रिंग अनियन जैसा। तो अभी ये मिल रहा है, सीज़न में है, अच्छा मिलता है। मेरे पास ये है तो मैं ये डाल दूँगी। आपके पास हो सकता है ये नहीं हो तो आप 2-4 पॉड जो गार्लिक होता है ना, गार्लिक क्लोव्स 2-4 वो डाल दीजिएगा। और इसके बाद इसमें जाएगा मूंग की दाल। ये मूंग की दाल अच्छे से भिगोया हुआ है, धुला हुआ है, 2 चम्मच जैसा दाल है, ये भी मैं यहाँ ऐड कर दूँगी। इसके बाद डाल दीजिए इसमें थोड़ा सा पानी और थोड़ा सा नमक, और इसके बाद ढक्कन लगाइएगा। हाँ, थोड़ी सी चीनी भी मैंने यहाँ ऐड कर दी है। ढक्कन लगा के कम से कम 3-4 सीटियाँ इसे दे दीजिए। और इसके बाद जब इसका प्रेशर ऑटोमेटिकली रिलीज़ हो जाएगा, तब बाद में आगे की कार्यवाही करेंगे। एक बड़े से बर्तन में मैंने दही और बेसन बराबर मात्रा में, थोड़ा सा कसूरी मेथी, हल्दी पाउडर, लाल मिर्ची का पाउडर, थोड़ा सा नमक ले लिया है। ये सारी चीज़ें अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। आप समझ ही चुके होंगे कढ़ी बनाने की तैयारी हो रही है। पंजाबी स्टाइल का कढ़ी बना रही हूँ मैं, और ये मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है। सारी चीज़ें मिला के अच्छे से फेंटना शुरू कीजिए। थोड़ा थोड़ा पानी डालिएगा, एक साथ ज़्यादा पानी मत ऐड कीजिएगा, अदरवाइज़ ना गांठें बन जाएंगी। तो थोड़ा थोड़ा पानी डालकर फेंटते जाइए। इसमें लम्प्स नहीं बनने चाहिए, एकदम स्मूथ लम्प फ्री एक घोल आपको तैयार करना है। जब अच्छा सा बैटर बन जाएगा तो फिर आप इसमें 3-4 ग्लास पानी ऐड कर सकते हो। कढ़ी में बहुत सारा पानी डलता है और वो फिर बहुत देर तक पकाई जाती है, तो जो पानी होता है ना, ज़्यादा पानी, वो सब जल जाता है, थिक हो जाती है कढ़ी। मैंने यहाँ कढ़ी के मिक्सचर में 3 ग्लास पानी डाल के रख दिया। इसे स्टैंडिंग टाइम देंगे एटलीस्ट 15 मिनट्स। मीनवाइल सूप को देख लेते हैं। इसमें सीटियाँ लग गई थी, प्रेशर ऑटोमेटिकली रिलीज़ हो गया, तो मैंने ढक्कन खोला है। उसके बाद देखिए सब्जियों की हालत, सब कुछ अच्छी तरह से पक चुका है। एक बार मैं चमचे से ही इसको ऐसे ही मिक्स कर लूँगी। इसमें जो भी मोटे मोटे टमाटर वगैरह है वो सब मैश कर लेंगे। और ये चीज़ पीसनी है। पीसने से पहले मेक श्योर कि थोड़ा रूम टेम्परेचर आ जाए, अदरवाइज़ जो ढक्कन है वो मिक्सी का कभी कभी खुल जाता है। तो इसे रूम टेम्परेचर ले आइए, फिर इसको पीस लेंगे। और जब तक ये ठंडा हो रहा है, कढ़ी बना लेते हैं। कढ़ाई में मैंने लिया है थोड़ा सा ऑयल, डालेंगे थोड़ा ज़ीरा, थोड़ी सी हींग और थोड़ा सा मेथी दाना। अब ये सारी चीज़ें भूनना है। 1 लाल मिर्ची भी मैंने ऐड कर दिया है। इसको बहुत काला काला नहीं भूनना है। आपका मेथी दाना ज़रा सा लाल सा रंग लेने लगे, ऐसा बस इतनी देर से भूनिए। और इसके बाद फिर आप इसमें ऐड कर दीजिए जो कढ़ी का घोल आपने बनाया है। और अब होता है कढ़ी बनाने का सबसे इम्पॉर्टेंट एंड ट्रिकी पार्ट, वो ये कि ये मिक्सचर आपको लगातार चलाना है। तब तक चलाना है जब तक आप इसमें एक उबाल ऑब्जर्व करें। दूसरी कढ़ाई में मैंने एक बड़ा सा प्याज इस तरह स्लाइस फॉर्म में काट के भूनने की तैयारी शुरू कर दी है। ये जो प्याज हैं ये बहुत आपको लाल लाल नहीं भूनने हैं, बस थोड़े से ट्रांसलूसेंट हो जाएंगे, इतनी देर इसे भूनेंगे। और आप देखिए मैं कढ़ी भी लगातार चलाए जा रही हूँ। ये अच्छी तरह से थोड़ा गर्म हो चुका है, तो ऐड कर देंगे इसके अंदर ये प्याज। इसका ऑयल नहीं डाल रही हूँ मैं, सिर्फ प्याज डाल रही हूँ। और प्याज देखिए कैसे भुने हैं मैंने, बिल्कुल लाल नहीं किए हैं, थोड़े से ट्रांसलूसेंट हो गए, बस इतना सा भूनिए। अब इसको चलाते रहिए जब तक आप इसमें एक उबाला ऑब्जर्व करें। आप नोटिस करेंगे इसमें ना बबल्स आने लगेंगे, इस तरह बबल्स आने लगेंगे, तो आप इसके बाद कढ़ी को छोड़ सकते हैं लाइक अनअटेंडेड। बीच बीच में स्टर करना ज़रूरी है, लेकिन उबाल आने तक आपको इसे चलाते रहना होगा। मीनवाइल जो सूप का सामान है वो ठंडा हो चुका है। इसको ब्लेंडिंग जार में डाल के थोड़ा सा पानी ऐड करके बारीक पीस लेना है। और इसमें थिकनेस के हिसाब से पानी डालेगा, शुरू में कम ही डालेगा, बाद में आप इसकी थिकनेस एडजस्ट कर सकते हो। सेम कुकर मैंने धो लिया है, थोड़ा सा आधा चम्मच बटर डाला है मैंने इसके अंदर। और ये जो मिक्सचर आपने अभी पीसा है इसको छान कर डालिए। ऐसा करने से जो टमाटर वगैरह के छिलके हैं, बीज हैं, इनफैक्ट आपका जो पालक है उसमें भी कोई तुस्से से होंगे स्ट्रिंग जैसे, तो वो भी निकल जाएंगे। छान के डालिएगा तो अच्छा टेक्सचर मिलेगा आपके सूप को। अब ये सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स कर लीजिए। और ये कंसिस्टेंसी
देखिए बिल्कुल ही परफेक्ट है। आपको लगता है कि पालक का सूप गाढ़ा हो रहा है तो थोड़ा पानी यहाँ ऐड कर सकते हो। जब आप सूप घर में बनाते हैं तो उसमें कॉर्नस्टार्च ऐड करने की ज़रूरत नहीं होती, वो ऐसे ही गाढ़ा होता है। थोड़ा स्वाद के हिसाब से नमक और काली मिर्ची यहाँ पे एडजस्ट कीजिएगा। सारी ही चीज़ें अच्छी तरह मिक्स कर दीजिए और अब इसको एक उबाल आने का वेट कीजिए और एक उबाल आ जाएगा तो आपका सूप हो चुका है रेडी। इसे डिश आउट कीजिए और सर्व कीजिए, एंजॉय कीजिए गर्मा गर्म। सर्दी खांसी के लिए ये बहुत अच्छा होता है। शर्मा जी को सर्दी लगी हुई है, इसलिए स्पेशली उन्हीं के लिए मैंने ये पालक का सूप बनाया था और ये टेस्टी भी बहुत लगता है। देखिए सेम बोल जिसमें मेरा कढ़ी का बैटर था ना, इसमें डाल दिए हैं बहुत सारे प्याज, कटा हुआ हरा धनिया, थोड़े बारीक कटे हुए हरी मिर्चें हैं ये, और मेरे पास स्प्रिंग गार्लिक है तो यही मैंने काट कर यहाँ ले लिया। आप चाहें तो थोड़ा गार्लिक का पेस्ट ले सकते हो, चाहे तो अवॉइड कर सकते हैं अगर आपको गार्लिक नहीं पसंद। थोड़ी सी लाल मिर्ची का पाउडर, कच्चा ज़ीरा साबुत, थोड़ी सी हींग, थोड़ा सा खाने का सोडा और बेसन इसमें डालकर इसका एक मिक्सचर बनाएंगे। प्याज ज़्यादा और बेसन कम, स्वाद के हिसाब से नमक डालें और फिलहाल पानी ना डालें। ऐसे ही सारी चीज़ों को मिक्स कर लीजिए एक बार आपकी सारी प्याज अच्छी तरह बेसन में कोट हो जाएं तो उसके बाद थोड़ा थोड़ा पानी डालकर एक गाढ़ा सा इसका बैटर बना लीजिए, क्योंकि हमको ये जो बैटर है ना इसको स्टैंडिंग टाइम देना है, इसको छोड़ना है थोड़ी देर के लिए। तो जो प्याज है उसमें से बहुत सारा मॉइस्चर, नमक भी डाल दिया है ना हमने, तो मॉइस्चर निकल आएगा। तो इस वक्त एक गाढ़ा ही बैटर बनाइए। देखिए कितना गाढ़ा लग रहा है ये मिक्सचर। इसके पकौड़े अभी नहीं बनाने हैं, ऐसा मिक्सचर बना के कम से कम 15 से 20 मिनट के लिए इसे रख दीजिए और इसके बाद फिर से इसको एक बार फेंटना शुरू कीजिए। आप नोटिस करेंगे कि ये जो मिक्सचर जो थोड़ी देर पहले काफ़ी कठिन और गाढ़ा लग रहा था, एकदम ही सॉफ्ट होने लगा है और पानी हमने नहीं डाला, प्याज के ही पानी से एक अच्छी कंसिस्टेंसी आ गई है और प्याज के जूस की वजह से एक बहुत अच्छा टेस्ट भी इसको आता है। तो प्याज के पकौड़े में ऊपर से आपको बहुत ही कम पानी डालने की ज़रूरत होती है। ये देखिए मिक्सचर हो चुका है रेडी। गर्मा गर्म तेल में इस मिक्सचर के पकौड़े बना लेंगे। और कढ़ी पकौड़ा में मुझे ये वाले पकौड़े बहुत ही ज़्यादा पसंद है। मैं ज़्यादातर इस तरह प्याज के पकौड़े ही बनाती हूँ। कभी कभी आलू प्याज का पकौड़ा भी बनाया जाता है, वो भी बहुत अच्छा लगता है। और बहुत से घरों में कढ़ी में सादा बेसन के फुल्कियाँ बनाकर डाली जाती हैं, वो भी बहुत लोगों को पसंद आती हैं। बट माई फर्स्ट चॉइस इज़ ऑलवेज़ दिस अनियन वाला भजिया। इसको आप ऐसे भी खा सकते हो चटनी वटनी के साथ, बहुत अच्छा लगता है। बट कढ़ी में तो इसका बात ही अलग है। और ये जो पकौड़े हैं ना, इन्हें निकालिए और गर्मा गर्म ही कढ़ी के अंदर डाल दीजिए। इसका टेम्परेचर लो मत कीजिएगा, तुरंत ही गर्मा गर्म डालिएगा। मैं आगे आपको दिखाऊंगी ऐसा करने से आपको क्या रिज़ल्ट मिलेंगे। पकौड़े सब ने एक एक दो टेस्ट कर लिया। अब ये गर्मा गर्म पकौड़े मैं बनाती जाऊंगी और डायरेक्टली कढ़ी के अंदर ऐड करती जाऊंगी। एक एक करके सारा जो आपका मिक्सचर है उसके पकौड़े बना लीजिए और कढ़ी में आप ऐड करते जाएंगे तो कढ़ी आपकी तैयार है। लास्ट में बस एक काम रह गया है, तड़का लगाना। सेम ऑयल जिसमें पकौड़े फ्राई हो रहे थे वो ऑयल मैंने लिया है, थोड़ा डाला है इसके अंदर हींग, सूखी लाल मिर्चें, थोड़ा सा मेथी दाना मैं यहाँ ऐड करूँगी और इसको बहुत लाल नहीं करना। थोड़ा ये कश्मीरी लाल मिर्ची का पाउडर मैंने लिया है। ये हो चुका है कढ़ी का तड़का तैयार। ये ज़रूर डालिएगा, इससे कढ़ी का लुक भी बहुत अच्छा हो जाता है, टेस्ट और खुशबू भी बहुत बढ़ जाती है। ये तड़का पोर कीजिए आपकी कढ़ी के ऊपर एंड योर माइंड ब्लोइंग कढ़ी इज़ तैयार। इसे अभी खाइएगा, मज़ा आ जाएगा और इसे अगले दिन खाएंगे तो फिर तो बस क्या ही कहने। कढ़ी एक दिन बासी बहुत अच्छी लगती है। और अब ये देखिए पकौड़े, ये देखिए मैंने आपको बोला था ना गर्मा गर्म इसे डालेगा कढ़ी के अंदर। मैं ये चम्मच के बैक से इसको प्रेस कर रही हूँ, तब भी कितने आराम से फूट गया है। अंदर तक इसके अंदर जो कढ़ी है वो इसने अब्जॉर्ब कर लिया है और बहुत ही क्रीमी कढ़ी तो है ही। पकौड़े भी एकदम सॉफ्ट और टेस्टी बने हैं। मैं बना रही हूँ इसको राइस के साथ, आप रोटी के साथ भी एंजॉय कर सकते हो। इस रेसिपी से कढ़ी एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, हो सकता है आप यही रेसिपी बार बार फॉलो करना चाहें। हेलो एवरीवन, और अभी ये संडे है। कल जो आप वीडियो देख रहे थे ना वो सैटरडे था, उसके बाद मैंने कुछ और रिकॉर्ड नहीं किया आज सुबह से। व्हाट हैपेंड, आज सुबह फिर हमारा प्रोग्राम बन गया। वी आर बेसिकली ट्रैवलिंग कल सुबह। तो शर्मा जी, मैं आपको सच बताऊँ ना, आप में से बहुत लोग मेरी बात को समझ पाएंगे। हम लोग है ना बहुत सालों से, आप जब से मेरा चैनल देख रहे हो ना, तो इट्स बीन 2-3 years कि हम लोग बहुत ही ज़्यादा जिम्मेदारियों में और
मेंटल फिज़िकल थोड़ा बहुत टर्बुलेंस जैसा, मैं ये नहीं कह रही कि बाकी लोगों की लाइफ में नहीं होता, सबकी लाइफ में होता है, हमारी लाइफ में भी है, बट सबके अपने तरीके भी होते हैं ना उन चीज़ों से डील करने का। तो अभी शर्मा जी चाह रहे थे बहुत वक्त से कि हम लोग एक फैमिली ट्रिप बनाएं। बहुत वक्त से हम लोग ट्रैवल तो कर रहे हैं, बट वो किसी ना किसी रीज़न की वजह से होता था। ऐसा रिलैक्स वाला जो होता है ना ट्रैवल, वो हम लोगों ने अभी तक नहीं किया। ऐसा कोई भी ट्रिप नहीं बनाया, हमेशा कोई वजह ऐसी रहती थी जिसकी वजह से हमको जाना पड़ता था। तो शर्मा जी ने बोला कि ये करते हैं हम लोग। अभी उनके एक फ्रेंड भी होकर आए हैं और उन्होंने भी उनसे शेयर किया, बहुत अच्छा उनका एक्सपीरियंस रहा। तो हम लोग कल सुबह ट्रैवल कर रहे हैं और मैं सोच रही हूँ वहाँ पहुँच के ही मैं आपको दिखाऊँ। बहुत ही अमेजिंग सी जगह है, मतलब वो सब चीज़ें देखकर आपको यकीन आ जाएगा क्यों अमिताभ बच्चन सर बोलते हैं कि कभी तो पधारो गुजरात। गुजरात इज़ सच अ ब्यूटीफुल प्लेस। यहाँ पे हिस्टोरिकल इम्पोर्टेंस वाली तो बहुत ही सारी जगहें हैं। तो मैं पहुँच जाऊँगी तो आपको दिखाऊँगी, व्लॉग ज़रूर चेक कीजिएगा। एंड आई वुड इंसिस्ट कि आप आने वाले व्लॉग ज़रूर देखिएगा, जिससे आपको घर बैठे बिठाए ही कुछ दिन तो गुजारो गुजरात में वाला एक्सपीरियंस हो जाए। तो आई वाज सेइंग कि अभी संडे है और आज सुबह से मैंने कुछ नहीं किया, क्योंकि हम लोग यही सब प्लान कर रहे थे, जाएं ना जाएं। फिर हम लोगों ने सारे प्रॉज एंड कॉन्स इवैल्यूएट करे। फिर ऐसा लगा कि बाद में शर्मा जी बिज़ी भी बहुत हो जाएंगे। अभी उनका कुछ दिनों से तबीयत भी अच्छा नहीं है, पहले स्टोन की वजह से वो कुछ दिन परेशान थे और फिर उनको कोल्ड भी हो गया, तो उनका थोड़ा दिल सा भी नहीं लग रहा है। तो हम लोग तो अभी ट्रैवल कर रहे हैं। हम लोग की पैकिंग शुरू हो चुकी है, सुबह में हम लोग निकलेंगे। होटल बुक कर लिया, बाकी और ज़्यादा कुछ हम लोगों ने अभी प्लान नहीं किया है। आज दोपहर में मैंने बनाई थी वो जो कल मैंने आपको ग्रीन गार्लिक दिखाया था ना, ग्रीन गार्लिक और आलू की सब्ज़ी और कल का कढ़ी रखा है, वही हम लोगों ने दोपहर में खाया था और थोड़ा थोड़ा बच गया है। तो अभी मैं थोड़ी रोटी कर लूँगी, तो ये सब्ज़ी वगैरह हम लोग खा लेंगे और बस पैकिंग में लगती हूँ मैं। हाँ, मुझे ना एक सवाल आया था, मतलब जो मेरी लास्ट वीडियो गई थी बच्चों के कपड़ों वाली नहीं, उससे पहले वाला जो व्लॉग गया था ना, उसमें 2-3 बार ये सवाल पूछा गया था कि सानवी खुशी ने कौन सा एग्ज़ाम दिया है। तो वो एग्ज़ाम है ना स्कूल ने कंडक्ट करवाया था, सानवी खुशी ने अपने हिसाब से वहाँ एनरोलमेंट नहीं करवाया था, स्कूल्स ने कंडक्ट करवाया था और ये मैंडेटरी भी नहीं था, ऑप्शनल था बच्चों को करना है कि नहीं करना है। तो ये बायजूस तो आप सभी जानते होंगे, उसका डिस्कवरी सुपर लीग समथिंग कुछ था जो कि व्हाट डू कॉल इट, स्कॉलरशिप ओरिएंटेड प्रोग्राम था। तो वो मल्टीपल राउंड्स में वो एग्ज़ाम होगा। तो इसलिए मैं बोल रही थी कि शायद आपके बच्चों के स्कूल में भी हो रहा होगा, क्योंकि वो स्कूल लेवल पे हो रहा है इन कोलैबोरेशन विद बायजूस एंड ऑल। तो शायद आपके बच्चों के स्कूल में भी हुआ। इट्स फॉर स्कॉलरशिप बेसिकली। एंड आई थिंक बेसिकली जो बायजूस के कोर्स होते हैं वो बहुत एक्सपेंसिव होते हैं ना, उसमें किसी तरह का स्कॉलरशिप वगैरह मिलेगा। बट देन शर्मा जी को थोड़ी थोड़ी खांसी भी हो रही है, बट देन इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है कि बच्चे कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम्स में बैठे हैं। तो वो लोग बायजू अभी तो नहीं करते हैं, बट सिर्फ इसलिए कि थोड़ा मतलब बच्चों को कॉम्पिटिटिव रहना चाहिए, तो आई आस्क्ड हिम टू जॉइन। और वो ऐसा एग्ज़ाम्स नहीं थे कि आपको उसको पढ़ के एग्ज़ाम देना है, वो बेसिकली सारे सब्जेक्ट में से ऐसे रैंडम कुछ भी क्वेश्चंस थे जो कि बच्चा उस ग्रेड तक के जो कि बच्चा जवाब दे पाएगा। बुक से रिलेटेड कुछ भी नहीं था, इट्स ऑल अबाउट देयर IQ एंड ऑल। सब्ज़ी तो मुझे बनानी नहीं थी कोई भी, सिर्फ थोड़ी सी रोटियां करनी थी, तो मैंने फटाफट से आटा गूंद लिया है। थोड़े से बर्तन मैं अभी धो लूँगी, बाकी बर्तन डिनर के बाद मैं धोऊंगी और अभी फटाफट से जो रोटियां हैं वो मैं बना लूँगी।
और ये देखिए पैकिंग वैकिंग हमारी हो चुकी है। मैंने मेरा बैग भी लगा लिया है एंड सुबह के लिए कपड़े भी निकाल लिए हैं। और ये आप देख रहे हो, ये मैंने क्लॉथ फैक्ट्री से मंगाया था। इसके अंदर मैं यूजुअली मेरा जो थोड़ा बहुत स्किन केयर होता है या तो फिर मेकअप वगैरह होता है, बहुत ही कम वाला वो मैं रखती हूँ। बस ये मॉइस्चराइज़र मैं यूज़ करती हूँ और ये मेकअप बेल्टर है। बाकी सब छोटी मोटी चीज़ें हैं एंड मेरा आईब्रो फिलर, एक ये चीज़ मैं मेकअप के नाम पे ज़्यादा प्रेफर करती हूँ इस्तेमाल करना, बाकी सब छोटी मोटी चीज़ें हैं। और ये बर्तन धुलने की तैयारी हो चुकी है, बस मैं अभी से लोड करूँ।